अगर आप भी सर्दी जुकाम से बहुत ज़्यादा परेशान हैं दोस्तों, आपको एलर्जी की शिकायत है या फिर आपको गले में इन्फेक्शन हो जाता है, जैसे ही थोड़ा बहुत मौसम ठंडा या गर्म होता है ना, तो उसकी वजह से आप तुरंत बीमार हो जाते हैं। तो ऐसे में आप अपना ध्यान कैसे रखें और सर्दी जुकाम और गले के इन्फेक्शन को एक बार में ही तुरंत आप ठीक कैसे करें, उसके लिए आपको मैं घरेलू उपाय बता रही हूँ। आपको सिंपल सा जो आपके घर में हमेशा मौजूद रहता है, लहसुन ले लेना है दोस्तों। और लहसुन भी आपको ढेर सारा नहीं लगेगा। लहसुन के अंदर एलिसिन नामक एक औषधीय तत्व पाया जाता है, जिसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी फंगल और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं दोस्तों। जो आप छोटे छोटे, जैसे हल्का सा आपको धूल मिट्टी लग गई या थोड़ा सा मौसम चेंज होते ही आपका जो सर्दी जुकाम है वो शुरू हो जाता है, तो उनसे आपको छुटकारा दिलाता है। ये स्वाद में ये खाने में तीखा होता है, आपको पता है। इसमें विटामिन बी के साथ साथ विटामिन सी भी भरपूर मात्रा में पाता है दोस्तों। लहसुन के अंदर सेलेनियम, मैग्नीज, कैल्शियम जैसे तत्व मौजूद होते हैं जो आपकी सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। गले की खराश और इन्फेक्शन साथ के साथ जिनको बार बार थोड़ा सा मौसम चेंज होते ही सर्दी जुकाम हो जाता है ना, वो इस रेमेडी को अभी से लेना शुरू कर दें, तो आप ये बार बार बीमार होने की जो समस्या है ना, आपको बिल्कुल खत्म हो जाएगी दोस्तों। और लहसुन जो है ना, सभी के घर में बिल्कुल आसानी से मिलने वाला है। बिल्कुल जैसे दवाइयाँ काम करती है ना, उस तरह से काम करेगा। लेकिन दवाइयाँ जो रहती हैं, जब तक खाएंगे जब तक आराम मिलेगा आपको। और ये चीजें ऐसी हैं कि इस समस्या को जड़ से खत्म कर देती हैं, अगर आप कुछ समय के लिए इसे इस्तेमाल कर लेते हैं तो। एक बार के इस्तेमाल से ही आपको सर्दी जुकाम और गले के इन्फेक्शन में आराम मिलेगा दोस्तों। मैंने यहाँ पे 15 से 16 लहसुन की कलियां ले ली हैं। अब इसके साथ में हमें इसको बनाकर कैसे तैयार करना है, लेना कैसे है और इसके साथ साथ क्या क्या सावधानियां रखनी है, सारी बताऊंगी आपको। आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखना। अब इन लहसुन की कलियों को आप चाहें तो ग्राइंडर जार में पीस कर ले लें या फिर बारीक आप कट करके भी ले सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करूंगी आप इसे पीस कर ही इस्तेमाल करें। दरदरा सा इसको इस तरीके से पीस ले। आपको एकदम बारीक पेस्ट बनाने की जरूरत नहीं है और ना ही इसमें आपको पानी वगैरह कुछ भी ऐड करना है। सिर्फ लहसुन की जो कलियां हैं उन्हीं को ग्राइंड करके लेना है, चाहे वो थोड़ी सी मोटी ही क्यों ना रह जाए। बस इस तरीके से ग्राइंड करने के बाद में, और अब इसको निकाल लेते हैं। मैं इसका आपको ऐसा तरीका बता रही हूँ कि आप एक बार बनाकर रख लेना, तो इसको आप सप्ताह भर तक इस्तेमाल कर सकते हैं। जिसको भी ऐसा लगे जुकाम हो रहा है, गले का इन्फेक्शन हो रहा है, तो ले सकते हैं। और जिनको हमेशा रहता है उनके लिए तो ये रामबाण है। अगर आप एक बार बना लेंगे, सप्ताह भर खा लेंगे, तो जुकाम, सर्दी, खांसी, गले के इन्फेक्शन की बिल्कुल छुट्टी हो जाएगी, एकदम से खत्म हो जाएंगी ये चीजें दोस्तों। तो यहाँ पे हमने एक जार ले लिया है और जार आपको लेना है बिल्कुल सूखा, साफ सुथरा, एकदम इसमें पानी नहीं होना चाहिए। और उसके अंदर डाल लिया है लहसुन। आप देख रहे होंगे ये केवल 1.5 चम्मच के आसपास लहसुन का पेस्ट बना है, लेकिन ये आपकी सप्ताह भर के लिए जो है रेमेडी बनकर तैयार हो जाएगी। इसके बाद में इसके अंदर हमें ऐड करना है दोस्तों शहद। जब भी आप शहद इसके अंदर मिक्स करते हैं ना दोस्तों, शहद लेकर आए तो आप अच्छे ब्रांड का लेकर आए, जिससे आपको ज्यादा फायदा मिलता है। आजकल बाजार में नकली शहद बहुत मिलता है और उससे जो आप रिजल्ट पाते हैं ना, वो नहीं मिल पाता है, क्योंकि चीनी रहती है उसके अंदर अधिकतर, तो वो क्या फायदा करेगी। इसलिए शहद आप अच्छे ब्रांड का लें और इसके अंदर एक बार आप 2 चम्मच शहद डाल लें। ज्यादा आपको शहद डालने की जरूरत नहीं है, सिर्फ 2 चम्मच यहाँ पे शहद ऐड करें और इस मिश्रण को एकदम अच्छे से मिक्स कर लें आप। इसमें बहुत सारा शहद डालने की जरूरत नहीं होती है, हल्का सा शहद डाल के इसको रखेंगे ना, तो ये सप्ताह भर तक चल जाएगा, आपका खराब नहीं होगा। बस ये समझिए कि हम इसे प्रिजर्व करने के लिए यहाँ पे शहद का इस्तेमाल कर रहे हैं। वरना आप डेली 2 लहसुन की कलियां लेकर उन्हें कूट कर आप ताजा मिलाकर भी ले सकते हो, लेकिन इस तरीके से अगर आप बनाकर रख लेंगे तो आपको बार बार बनाने का झंझट नहीं रहेगा। सप्ताह भर के लिए आप आराम से इसे इस्तेमाल कर सकते हो। और दूसरा जो इसका तीखापन होता है ना, वो भी कम हो जाता है। ये मुरब्बे के जैसा हो जाता है एकदम 6-7 दिन के बाद। तो अब आप चम्मच में देख रहे हैं, हमने बिल्कुल थोड़ा सा ये मिश्रण लिया है, इतना कि जो 2 कली होती है ना लहसुन की, बस इतना ही लहसुन इसके अंदर होना चाहिए। और इसको एक चम्मच में ले लेंगे और चम्मच को हम शहद से फुल भर लेंगे। 1 चम्मच यानी दोनों चीज होनी चाहिए, थोड़ा सा लहसुन का मिश्रण और साथ में इसमें हम शहद और मिलाएंगे। और इसको आप सुबह सुबह जब आपका खाली पेट हो ना दोस्तों, तब खाना, ना तो आपके चेस्ट में बलगम जमा होगा, दूसरा आपको जो बार बार बीमार होने की समस्या है ना, एलर्जी होती है, गले का इन्फेक्शन है, खराश रहती है गले में,
दुखता है गला, तो उसमें बेहद फायदा करेगा। ये आपको सुबह सुबह 1 चम्मच खा लेना है। और अगर आप इस नुस्खे को 15-20 दिन तक या महीने भर तक आजमा लेते हैं ना, तो ये समस्या आपकी बहुत हद तक खत्म हो जाएगी दोस्तों, जो बार बार बीमार होने की है। जब भी आप इस मिश्रण को इसमें से निकालें ना, तो सूखी हुई चम्मच का इस्तेमाल करें, पानी वाली चम्मच ना दे। अगर पानी रहा ना थोड़ा बहुत भी, तो खराब हो जाएगा आपका ये मिश्रण। इसको आपको फ्रिज में रखने की भी जरूरत नहीं है, आप बाहर रख के ही इसका इस्तेमाल कर सकते हो 7 दिन तक, ये खराब नहीं होता है। अभी सर्दियों का मौसम है और जहाँ पे गर्मियाँ ज़्यादा है ना, वो इसे फ्रिज में रख सकते हैं, लेकिन खाने से कुछ टाइम पहले इसको बाहर निकालें, क्योंकि इसको आपको गर्म नहीं करना है, पकाना नहीं है, सीधा ही शहद मिक्स करके खाना है। तो ये जब रूम टेम्परेचर पे आ जाए तब आप इसे खा सकते हैं। और जिनको शहद के साथ में ये मिश्रण नहीं खाना है, क्योंकि जिनको शुगर है, डायबिटीज है, वो शहद नहीं ले सकते हैं, तो वो क्या करें, 2 लहसुन की कलियां ले लें। या तो आप सीधा ही गैस पर सेक लें उसे, या फिर आप थोड़ा सा घी लेकर घी में फ्राई करके उसको खाएं, तो भी आपको बेहद फायदा मिलेगा। तो आप इस तरीके से भी इसको खा सकते हैं, सेम फायदे आपको मिलेंगे। इसके बाद में हमें क्या करना है दोस्तों, अगला नुस्खा आपको बता रही हूँ, ये आपको जरूर करना है। अगर आपको सर्दी, जुखाम, गले का इन्फेक्शन, आपकी नाक बंद हो रही है, तो तुरंत राहत पाने के लिए एक बार से ही आपको आराम मिलेगा। आपको ये नुस्खा अपनाना है। आपको लेना है 1 से 1.5 गिलास पानी, उसे गर्म होने के लिए रख देना है। जब वो गर्म होने लगेगा ना, तो उसके बाद में आप इसमें जो लौंग होती है ना, 4 से 5 लौंग ऐड कर दें। अब ये पानी जो है, आप गैस का फ्लेम फुल कर दें और इसमें उबाल आने दें। इसको आपको बहुत देर तक उबालने की ज़रूरत नहीं है। जब इसमें उबाल आना शुरू हो जाएगा ना, तो बस आप 1 मिनट के लिए इसे उबलने दें, जिससे कि लौंग के अंदर जितना भी एसेंशियल ऑयल है ना, वो इसके अंदर आ जाए, अच्छे से इसकी खुशबू आने लगे, इसके फायदे पूरे पानी में आ जाए। तो उबलते हुए पानी से आपको दोस्तों भाप लेनी है, यहाँ पे स्टीम लेनी है। स्टीम लेंगे ना, तो जितना भी आपका गले का इन्फेक्शन है, आपकी नाक बंद है, आपका सर दुख रहा है इसके कारण, तो आपको तुरंत राहत मिलेगी इससे, और आपकी नाक भी एकदम अच्छे से खुल जाएगी। जुखाम जल्दी ठीक होगा। जिनको ज्यादा जुखाम और गले के इन्फेक्शन की शिकायत है ना, उनको स्टीम आप 2 से 4 दिन तक दोस्तों क्या करें, दोनों टाइम ले ले, सुबह शाम, बेहद फायदा करता है स्टीम लेना। जिनको जुखाम की ज्यादा प्रॉब्लम होती है या सिर दर्द ज्यादा होता है जुखाम के कारण, तो आपको तुरंत राहत मिलती है इससे। बंद नाक खुल जाती है, बहती हुई नाक में भी आपको फायदा मिलता है। बलगम जो है आपकी चेस्ट में बिल्कुल जमा नहीं होने देता है। तो ये था हमारा आज का सर्दी, जुखाम, गले के इन्फेक्शन को जड़ से खत्म करने के लिए दोस्तों बेहद ही रामबाण सा उपाय। अगर आपको पसंद आया हो ना, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बताना आज का वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।